हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग। आई होप यू आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको Realme Narzo 50 का चार्जिंग जैक रिपेयर करना बताऊंगा। और साथ ही फ्रेंड्स, आपके पास Realme, Oppo, Vivo का कोई भी मॉडल है, उसके अंदर आपकी चार्जिंग केबल जब भी आप अंदर की तरफ लगाते हो तो पूरी अंदर तक नहीं जाती है। और साथ ही फ्रेंड्स, आपका चार्जिंग जैक हिलता है या आपका मोबाइल धीरे चार्ज हो रहा है या आपका बार बार मोबाइल चार्जिंग दिखाता है फिर हट जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको विदाउट चार्जिंग जैक चेंज किए आपका ये जैक बिल्कुल इजी तरीके से आप रिपेयर कर सकते हो, सही कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पे न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं ऐसे ही मोबाइल से रिलेटेड वीडियो आपके लिए इस यूट्यूब चैनल पे लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आपने देखा मैंने किस तरीके से ट्वीज़र की सहायता से जैक के इनसाइड में जो डस्ट चली गई थी वो कैसे क्लीन की है। तो इसी तरीके से आपको भी कोई भी मॉडल में अगर चार्जिंग जैक वर्क नहीं कर रहा है तो आपको ये डस्ट क्लीन करना है। तो फ्रेंड्स, अब आप देख रहे हो मैंने चार्जिंग केबल पूरी अंदर तक लगा दी है और केबल बिल्कुल इजी तरीके से लग रही है और हिल भी नहीं रही है। इस तरीके से फ्रेंड्स, आप किसी भी मोबाइल का चार्जिंग जैक रिपेयर कर सकते हो विदाउट चार्जिंग जैक, फ्लेक्स और पोर्ट चेंज किए बिना।